दोस्तों इस जगह कुछ अजीब ही जादुई खेल हो रहे होते हैं। दरअसल बौना आदमी कुछ पैसा रखकर गिलास में रखे ठंडे को पी लेते हैं और बॉडी बिल्डर से एक थप्पड़ भी मरवाते हैं, जिसके थप्पड़ मारने से बौने को बहुत सारे पैसा जादू से मिल जाते हैं। यहाँ देखकर लंबू भी अपना मोबाइल का बैटरी रख देते हैं और जादूगर के दिए हुए ठंडे को लंबू भी एक गिलास पी लेते हैं और बॉडी बिल्डर से एक थप्पड़ खा लेते हैं, जिसके कारण लंबू को जादू से एक नया मोबाइल मिल जाते हैं। इस जादू को देखकर कालू आदमी सोच में पड़ जाते हैं और 2000 का नोट रखकर जादुई गिलास से ठंडा नहीं पीकर बोतल से ही पी जाते हैं। लेकिन जो कालू के साथ हुआ उसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और जैसे ही जादुई बॉडी बिल्डर थप्पड़ मारते हैं, कालू आदमी को पैसा नहीं मिलकर जादू से 2-2 टमाटर मिल जाते हैं। टमाटर देखकर कालू भी हैरान हो जाते हैं।